दोस्तों अब वहां की बात करते हैं जहां से इस बाइक की एक्चुअल परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इस बाइक के इंजन की। कंपनी ने इस बाइक के अंदर 349 सीसी एयर ऑयल कूल्ड 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर FI इंजन इंट्रोड्यूस किया है। BS6 के साथ में आता है, जो 2 वाल्व के साथ में आता है। बात करें इस बाइक में मिलने वाली मैक्सिमम पावर की तो 20.4 PS के साथ में 6100 RPM निकाल कर देता है। बात करें इसमें मिलने वाले टॉर्क की तो 27 न्यूटन मीटर के साथ में 4000 RPM निकाल कर देता है। काफ़ी रिलायबल प्रोडक्ट है, मार्केट के बीच में कस्टमर्स के बीच में काफ़ी पॉपुलर ब्रांड भी है और अपने सेगमेंट में सेल्स फिगर्स में हमेशा ये एक अच्छी पोजीशन पर रहता है।